हमारे पास एल्युमिनियम फॉयल के टुकड़े हैं, इसको हम आस्ते आस्ते इसमें डाल रहे हैं। देखिए इस जो बेसिक सोल्यूशन बनाए हैं हम सोडियम हाइड्रोक्साइड का, इसमें हम ये एल्युमिनियम फॉयल डाल दिए। ये देखिए का हाइड्रोजन गैस निकलता हुआ आपको दिखाई देगा। हम इसके पास एक कैंडल को लेके जा रहे हैं। ये देखिए कुछ अलग एक पॉपिंग साउंड आया है। देखिए पॉपिंग साउंड आता है। देखिए ये देखिए फ्लेम निकल रहा है। फ्लेम को आप देख पा रहे होंगे, ये हाइड्रोजन गैस बर्निंग कर रहा है, इससे देखिए फ्लेम निकल रहा है। देखिए हाइड्रोजन गैस बर्न हो रहा है। ये देखिए उससे पॉप रिएक्ट कर रहा है। आप देख सकते हैं पूरा एकदम वॉल्केनो टाइप का देखिए निकल रहा है, ऊपर आ रहा है। देखिए ये देखिए कैसे एल्युमिनियम फॉयल रिएक्ट कर रहा है पूरी तरह से। सोडियम हाइड्रोक्साइड एक स्ट्रॉन्ग बेस होता है, तो एक स्ट्रॉन्ग बेस एल्युमिनियम के साथ कैसे रिएक्ट कर रहा है आप देख पा रहे हैं।